रिपेयरिंग सेंटर भी मैंने आपको बता रखा है कि हमारा रिपेयरिंग सेंटर भी है। कोई भी आधार मशीन के साथ में फॉलो करके आएगा, सब्सक्राइब करके आएगा ना, रील लगा के आएगा, 10 लोगों को शेयर करके आएगा तो गिफ्ट जरूर मिलेगा। आधार मशीन रिपेयरिंग देख सकते हैं, कोई सी भी ऐसी मशीनें नहीं है जो हमारे पास रिपेयरिंग के लिए नहीं है। कोजेंट, प्रोसमस, सुप्रीमा, L1 की फिंगर, L1 की आइरिस, प्रोसमस, पेट्रोल आईडी फिंगर, कोजेंट की फिंगर, कोजेंट आइरिस, ड्यूल आइरिस, आधार मशीन कोई सी भी हो, पूरा रिपेयरिंग सेंटर है। ऑल ओवर इंडिया से, कश्मीर से कन्याकुमारी से कस्टमर हमारे पास कोरियर करवाते हैं और हमारे ऑफिस में विजिट भी करते हैं, अपने रिलेटिव को भेजते हैं, किसी न किसी रेफरेंस में भेजते हैं। डेली के हमारे पास अच्छी खासी रिपेयरिंग, अच्छी खासी सेल होती है।